जी सर आ रही है। आ रही है सर। आ रही अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। आज हमारा फर्स्ट रिजल्ट है, दैट इज लेट एफ बी आर real valued function defined on the interval AB defined on the interval AB and alpha is a monotonically increasing function on the interval AB, then we have to prove that our integral is less or equal to upper integral. This is the statement of our first result. In this, this statement is that f is a real value function defined on the interval AB. And it is given to us that alpha is monotonically increasing function on the given interval AB, and we have to prove that lower integral of f is less or equal to upper integral of f. ठीक है, आज ये स्टूडेंट्स कम है, आपको मेरी आवाज आ रही है? सर लिंक जरा जल्दी आ गया ना, इसलिए दो बजे का इंतजार कर। अच्छा ठीक ठीक, दो मिनट इंतजार कर लेते। आप इतने तक ये स्टेटमेंट देखें। जी सर। जी सर। रिकॉर्डिंग इन प्रोग्रेस। अच्छा जी, स्टेटमेंट आप लोगों ने लिख लिया? जी सर। अब इसका प्रूफ देखते हैं। Let P steric be the common refinement of two
partitions. P1 and P2. Then, if you remember, door box वाला section जब हम कर रहे थे तो हमने कुछ इस तरह का एक proof भी किया था. Hysteric F alpha, which is less or equal to U F alpha. Is less or equal to U P2 F alpha. ठीक हो गया जी. Now this implies यहाँ से अगर हम इनको इकट्ठा कर लें हमारे पास आ जाएगा L P1 F alpha. Which is less or equal to U P 2 F alpha. Now, अगर हम fix करें P 2 को, if you take P 2 fix and take supremum over all P 1 and taking supremum over all P1, तो हमारे पास राइट साइड वो तो फिक्स होगी, उस पर तो कुछ चेंज नहीं होगा. सुप्रीमम ऑफ L P1 F alpha will be less or equal to, चूंकि राइट साइड इज फिक्स्ड, तो हमारे पास क्या आ जाएगी, सुप्रीमम ऑफ L P1 F alpha is less or equal to U P2 F alpha. The left side हमारे पास क्या बन गई, lower integral. By definition, we can write it as this is less or equal to U P2 F alpha. Now consider P1 fix P1 and take infimum over all P2. We get left side हमारे पास fix हो जाएगी, उसको कोई असर नहीं होगा. Infimum U P2 F alpha, and which is equal to the upper integral F D alpha, and which is, this is what we want to prove, lower integral is less or equal to upper integral. ये अगर आप लोग ने लिख लिया हो तो मैं मिटा दूं. जी सर लिख लिया. Next, हमारे पास result है जी, cautious criteria for the Riemann stellages integrability of the function. इससे पहले हमने उसके लिए Dorbach के लिए भी पढ़ा था. अब हमारे पास Riemann stellages integral के लिए. F belongs to R alpha means F is Riemann stellages integral on the interval AB. If and only if for and only if for every
epsilon greater than zero, there exists a partition P such that UP F alpha minus LP F alpha is less than epsilon. This is Cauchy's criteria for the Riemann Stieltjes integrability of the function. ठीक है जी, स्टेटमेंट लिख लिए तो बता दें, मैं मिटा दूंगा. जी सर, लिख लिए. प्रूफ इसका हम सबसे पहले हम कंसीडर करते हैं लेट lower sum is less than lower integral. And further, we have just proved that lower integral is less than upper integral. यहाँ d alpha लिख लिया करें ताकि हमें पता चले कि हम Riemann Stieltjes integrability पढ़ रहे हैं. And upper integral is less than upper sum. From here we can lower integral minus इसको इस तरफ अगर लेके जाएं lower sum is greater or equal to zero. इसको आप कह लें number one. और दूसरी portion को अगर आप consider करें तो हमारे पास आता है U P F alpha minus upper integral is greater or equal to zero. इसको आप कह लें number two. ठीक हो गया जी, यहां तक लिख लिया तो मैं मिटा दूं. लिख लिया तो मैं मिटा दूं, बता दीजिएगा. जी सर. जी सर. अब नाउ एडिंग वन एंड टू. Adding 1 and 2 we get is greater or equal to zero. ठीक हो गया. Now this implies अगर हम इन दोनों को दूसरी साइड पर लेकर जाएं तो हमारे पास हो जाएगा अपर इंटीग्रल प्लस में आ जाएगा, लोअर इंटीग्रल नेगेटिव में आ जाएगा. ये लेस आर इक्वल टू हो जाएंगे यू पी एफ अल्फा माइनस LP FR. And we know हमने सपोज किया था ये कंडीशन होल्ड करती है this. So this implies upper integral is equal to lower integral
or upper integral is equal to lower integral means f belongs to R alpha. ये जो मैंने equal लिखी है ये इसलिए जब हमने real analysis one में एक result किया था less than implies a is equal to zero. अब ये दोनों is less than epsilon हो गए, ठीक हो गए. It means that this is equal to zero. Equal to zero means these are both equal, and upper integral is equal to lower integral means that f is Riemann Stieltjes integral. लिख लिए जी सर. लिख लिए. कन्वर्सली हम ये सपोज करते हैं कि f बिलोंग्स टू R alpha. F इज R. हमने डॉरबॉक्स इंटीग्रल में एक डॉरबॉक्स लेमा टाइप की चीज देखी थी, अगर आपको रिमेम्बर हो. That was less than a to b f plus epsilon by 2 and lower sum is greater than ये हाँ f b आएगा minus epsilon by 2. ठीक होगा. दिस ये हमने एक लेमा मैंने आपको लिखवाया था, अगर आपको याद हो डॉरबॉक्स वाले सेक्शन. नाउ रीअरेंजिंग दिस वी हैव यू पी एफ अल्फा इज लेस देन इंटीग्रल ए टू बी बार एफ प्लस एप्सिलॉन बाय 2 एंड द सेकंड. इसको अगर आप माइनस से मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास आएगा multiply it with minus L P F alpha is less or equal to minus lower integral of F minus epsilon by 2. ठीक हो गया. इसको आप नंबर ए कह लें सर. एप्सिलॉन प्लस हो जाएगा जी. क्या हुआ, क्या कह रहे हो सर? एप्सिलॉन के साथ प्लस आएगा. हाँ ठीक, ये लें प्लस. ठीक हो गया जी. नाउ दिस इंप्लाइज यू पी एफ अल्फा इफ यू ऐड वन ए एंड बी यू गेट पी एफ अल्फा इज लेस देन इंटीग्रल ए टू बी बार एफ minus a bar to b f plus epsilon. ठीक हो गया. And we know that f is, it is given to us that f is Riemann Stieltjes integral. If it is Riemann Stieltjes integral, it means that these both are equal. अब ये equal है तो means equal to zero हो गए. So हमारे पास u p f alpha minus l p f alpha is less than epsilon हो गया. और दिस ये कंडीशन हमने प्रूव कर ली. ठीक हो गया. ठीक है जी. अगर आपने ये लिख लिया तो मैं इसको मिटा दूं. अगर लिख लिया तो मैं मिटा दूं. नेक्स्ट है जी हमारे पास रिजल्ट. इफ एफ वन बिलोंग्स टू आर अल्फा, मतलब एफ वन रिमान स्टीलेजेस है एंड एफ टू बिलोंग्स टू आर अल्फा, देन we have to show that the sum also belongs to R alpha and integral a to b f1 plus f2 d alpha is equal to integral a to b f1 d alpha plus integral a to b f2
DL. F1 अगर F1 और F2 रिमान स्टेलेजेस इंटीग्रेबल है तो हमने ये शो करना है कि उनका सम जो है वो भी रिमान स्टेलेजेस इंटीग्रेबल है और फर्दर हमने ये प्रूव करना है कि F1 plus F2 का इंटीग्रल विल बी इक्वल टू इंटीग्रल F1 plus इंटीग्रल F2. ठीक हो गए, स्टेटमेंट लिख लिया है तो मैं मिटा दूं. जी सर लिख लिया. इसका प्रूफ हम देख लेते हैं. गिवन है हमें क्या के जी F1 और F2 जो है वो रिमान स्टेलेजेस इंटीग्रल. लेट P बी एनी पार्टीशन ऑफ द इंटरवल ए बी. तो हमारे पास U E F alpha minus L P F 1 alpha because F1 is Riemann Stieltjes integrable. Similarly, we have F2 alpha is less than epsilon by 2 or ye number. Further, F is equal to F1 plus F2. Now consider MI is the supremum of capital F and small MI is the infimum of capital F. Capital MI1 is the supremum of F1 and small MI1 is the infimum of F1. Capital MI2 is the supremum of F2 and small MI2 is the infimum of F2. This is on this interval. ठीक हो गया, इस interval पर हमने ये consider किया. लिख लिया? नहीं सर अभी लिखा. अच्छा लिख लें तो मुझे बता दें. जी सर लिख लिया. ओके नाउ वी नो दैट. ये भी आपको मैं पहले पढ़ा चुका हूं कि सुप्रीमम ऑफ एफ वन प्लस एफ टू सुप्रीम इनके दरमियान कौन सा रिलेशन होल्ड करता है. ये मैं आपको इसी सेमेस्टर में करवा चुका हूं. बताएं जी सर लेस और इक्वल. सर लेस देन इक्वल. यस ठीक बिल्कुल ठीक. नाउ दिस इज एम आई इज लेस आर इक्वल टू एम आई वन एम आई टू. दिस इंप्लाइज एम आई माइनस एम आई वन माइनस एम आई टू इज लेस आर इक्वल टू जीरो. इसको आप कह लें नंबर थ्री. सिमिलरली अब कौन सा रिलेशन होल्ड करेगा. जी ग्रेटर देन इक्वल देन इक्वल. यस ग्रेटर वेरी गुड. एम आई टू नाउ दिस इंप्लाइज एम आई वन प्लस एम आई टू माइनस एम आई इज लेस आर इक्वल टू जीरो. Now this is four. ठीक हो गई. अच्छा जी ये यहां तक आपने लिख लिया हो तो मैं बता दू. जी लिख लिया. जी सर लिख लिया.
अब ऐड करें थ्री और फोर को. एडिंग थ्री एंड फोर वी गेट एम आई माइनस कैपिटल एम आई वन कैपिटल एम आई टू प्लस एम आई वन प्लस एम आई टू माइनस एम आई एडिंग थ्री एंड फोर वी गेट. Now this implies mi minus mi, small mi, is less or equal to capital mi1 minus small mi1 plus capital mi2 minus small mi2. ठीक हो गया. Summation ले लें both sides. After taking summation, infimum, supremum, we get pf. Alpha minus L P summation लेने के बाद हमारे पास जो चीज बन रही है that is somewhat like this plus U P F2 alpha minus L P F2 ठीक हो गए. दिस इज हमने ये वन और टू से अगर देखें दिस इंप्लाइज एफ बिलोंग्स टू आर अल्फा मींस एफ वन प्लस एफ टू आर रिमांस स्टिल इज इंटीग्रेबल. ठीक हो गए जी. जी सर. जी सर. ठीक हो. नेक्स्ट हमने जो इसके साथ ये प्रूफ करना था के एम आई हमारे पास कैपिटल एम आई वन प्लस कैपिटल एम आई टू के बराबर है. सो अगर इन्फिमम लें तो हमारे पास ये आ जाता है अपर इंटीग्रल ऑफ एफ इज लेस आर इक्वल टू अपर इंटीग्रल ऑफ एफ वन प्लस अपर इंटीग्रल ऑफ एफ टू. सिमिलरली ये हमारे पास है अगर सुप्रीमम लें तो हमारे पास ये आ जाता है लोअर इंटीग्रल ऑफ एफ इज ग्रेटर और इक्वल टू लोअर इंटीग्रल ऑफ एफ वन प्लस लोअर इंटीग्रल ऑफ एफ टू. सिंस वी नो दैट ये अभी हमने प्रूव किया कि रिमान स्टेलेज इंटीग्रेबल है. It means that ये और ये बराबर होंगे. ये और ये बराबर होंगे तो ये less are equal to या greater are equal to. This means that these are equal to each other. One plus integral a to b f two. So this is the second part of the proof if you want to. ठीक हो गया. आज के लिए यहाँ तक ही. इससे पहले कि मेरा लैपटॉप बंद हो जाए. हाँ लाइट नहीं है सुबह से. इंशाल्लाह बाकी नेक्स्ट टाइम हम करेंगे. ठीक है जी. ओके. अल्लाह हाफिज. हाफिज सर. सर एक सेकंड अटेंडेंस ले लूंगा. हाफिज सर. जी जल्दी से ले लें. ले लें जल्दी से ले लें. लैपटॉप बंद हो जाएगा मेरा. ठीक है बंद कर दूं. जी सर ले लिया. ओके जी अल्लाह हाफिज़. रिकॉर्डिंग